जी अस्सलाम वालेकुम भाई नी ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर से होगे, तबीयत सेहत ठीक होगी। लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर ले। जैसा कि आपको पता है ना कि मेरी खाला की शादी अभी अभी गुजर के गई है, तो मेरी पिक्चर्स आ गई है। तो आज का व्लॉग ये है कि मैं आपको अपनी और अपने पापा की तस्वीर शादी की दिखाने जा रहा हूँ। आए दिखाते हैं आप। पर इस तरह नहीं मैंने दिखानी, मैंने इस तरह ना ये व्लॉग बना रहा हूँ ना, ये मैंने लगाते रहनी है, मैंने दिखानी नहीं, मैंने लगाते रहनी। इसमें फैमिली भी की है इसलिए। आए दिखाते हैं। खाने देखते क्या बन रहा है, क्या बन रहा है। फूड नेम मूंगी दाल बन रही है। हमारा कोफ्ता जी अस्सलाम वालेकुम। माय न्यू वीडियो। तो ये देखें मेरा मालिक आज मेरी वीडियो बना रहा है। मैं इधर चुपचाप बैठा हुआ हूँ, ये आ जाता है मेरे पास, मेरी वीडियो बनाता रहता है। ये देखें अभी फोन करके मेरी वीडियो बना रहा है। कैसे इस तरह ये मेरी वीडियो बनाता रहता है। ठीक हो। मैं इसको बोलता भी हूँ कि मेरी वीडियो ना बना, पर ये मेरी मानता नहीं है। क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। और इसको मैंने किसी दिन पकड़ कर काट लेना है, फिर ये अच्छा रहेगा, फिर ये मेरी वीडियो भी नहीं बनाएगा। ये मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा बनाता है। इधर देखो, भाग जा, आइंदा से मेरी वीडियो नहीं बनानी। ये देखिए हमारा चौंक, प्लेट वाला चौंक। तो ये देखें अब इसका घर साफ हो रहा है। किस तरह देख रहा है। तो देखें अब आपका भाई ये फ्रिज में रखने लगा है। इसको इधर रखते हैं और इसका दरवाज़ा खोलते हैं। इसको पकड़ के ये फ्रिज में रख देते हैं। सामान रख दिया है। ये हमारी रोटी की जगह है। देखें फिर ये अब मैं इधर बैठ गया हूँ, बहुत गर्मी है और पंखा चलाया हुआ है। सब्सक्राइब और शेयर कर लें। आपने देखा है वलीमे वाले व्लॉग में 190 व्यू आ गए हैं। 190 से भी कोई 5-6 व्यूज ऊपर। हाँ जी, पर यार आप लोग लाइक नहीं करते तो ना सब्सक्राइब करते। 75 सब्सक्राइबर से ऊपर मेरे सब्सक्राइबर ही नहीं जा रहे, और व्यू भी यार मेरे ज़्यादा से ज़्यादा करो। 35-40 व्यू आई जा रही है, क्या बात हुई।
इतनी मेहनत से व्लॉग बनता है, इतनी हैवी मैं आपके लिए एडिटिंग करता हूँ, और आप लोग लाइक सब्सक्राइब और शेयर ही नहीं करते। शेयर तो करा करो, करते नहीं हो आप लोग। ओके जी, अब आपका भाई अंदर आ गया है, अंदर एसी चला हुआ है, तो मम्मा को खाने के बाद मिलते हैं। तो ओके जी, अब मैं मैंगो शेक पीने लगा हूँ, पीते हैं। मज़ेदार, पीने के बाद मिलते हैं। ओके जी, ये देखिए अब आपका भाई दाल मूंगी की खाने लगा है, और ये आपके भाई की रोटी। तो मैं आपको खाने के बाद मिलता हूँ।